Good morning, students. How are you? I hope all of you are very well at your home. My name is Kamini and I'm your English teacher. Today we will learn phonic sound of E. ई की जो फोनिक साउंड है वो होता है ए. हिंदी में क्या बोलते हैं उसे? ए. जैसे बी ई डी बेड, बी को ब ई ए डी ड बेड. एल ई जी लेग, एल ल ई ए जी ग लेग. एच ई एन हैन, एच का फोनिक साउंड क्या होता है? ह ए न हैन. एन ई टी नेट, एन का फोनिक साउंड न. ई ए टी ट नेट, एन ई टी नेट. आर ई डी, आर ई डी रेड, आर, आर को हिंदी में क्या बोलते हैं? र ए ड रेड. ई डबल जी एग, ई डबल जी एग. एम ई एन मैन, एम ई एन मैन, एम का फोनिक साउंड म ए न मैन. देन टी ई एन टेन, नंबर 10, टी ई एन टेन. डी ई एन डैन, डैन मीन्स गुफा, डी ड ए न डैन, डैन मीन्स गुफा. जे ई टी जेट, जे ई टी जेट. एन ई टी नेट, एन ई टी नेट. एल ई डी लेड, एस एच ई डी शेड, शेड, एस एच ई डी शेड. पी ई जी पैग, पी ई जी पैग. पी ई एन पेन, पी ई एन पेन, पी phonic sound is p, pen. R E D red. K E Y key, K E Y key. B E double L bell, B E double L bell. P E G peg, hook, peg. B E G bag, B E G bag. So these are some phonic sound of E words जो आपको रीड करने हैं, लर्न करने हैं. बट यू विल लर्न मोर वर्ड्स फ्रॉम योर बुक, जो आपको नेक्स्ट वीडियो में आपकी बुक से मैंने आपको पढ़ाए हैं. यू विल लर्न दीज वर्ड्स फ्रॉम योर बुक. हैव अ नाइस डे. बाय बाय. थैंक यू. टेक केयर. स्टे एट होम. बाय बाय.